हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्रिएटिव कुकिंग जोन। आज मैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त होम रेमेडी लेकर आई हूँ। ये रेमेडी कोल्ड, कफ और फीवर के लिए है। इंस्टेंट रिलीफ आपको देगा कोल्ड से। अगर आपको जुकाम है, फीवर है या बहुत ज्यादा खांसी हो रही है, किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन हो रहा है, तो आप ये काढ़ा बनाकर पीजिए। बहुत ही बेहतरीन ये नुस्खा है, इसको जरूर फॉलो करिएगा। इसको बनाना मैं शुरू कर रही हूँ। क्या क्या चीजें लगेगी मैं आपको बता देती हूँ। ये काली मिर्च मैंने ले लिया है, लौंग ले लिया है, दालचीनी ले लिया है, अदरक का टुकड़ा हमें लगेगा, नींबू और हनी। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। एक कंटेनर ले लेंगे हम। कंटेनर में 1 गिलास पानी डाल देंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 3 टुकड़े दालचीनी के, 8 से 10 मैंने लौंग ले लिया है। लौंग बहुत अच्छी होती है, सीने में जो कफ होता है उससे निकालने में हेल्प करती है। 12 से 15 मैंने काली मिर्च ऐड कर लिया है। अदरक को मैं ग्रेटर से ग्रेट करके डालूंगी। इस तरह से मैं ग्रेट करके डालूंगी। ग्रेट करके भी डाल सकते हो या इस तरह से मैश करके भी डाल सकते हो। इसमें हम ऐड कर लेंगे, स्टर करेंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। हमें इसे 4 से 5 मिनट तक पकाना है, अच्छे से बॉईल लेना है इसको। अ पिंच ऑफ ब्लैक सॉल्ट डालेंगे, काला नमक डालेंगे, स्टर करेंगे। काला नमक भी बहुत फायदा करता है। अब यहाँ पर जो है ये मेरा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। इसको हम एक ग्लास में स्ट्रेनर की मदद से निकाल देंगे। मैं इसमें 1 चम्मच हनी डालूंगी। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और 4 से 5 ड्रॉप्स लेमन डालेंगे। स्टर करेंगे। इसको आपको पीना है दिन में 2 बार। विंटर सीजन में बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो बहुत अच्छे हैं कोल्ड कफ के लिए। इसको हमें गरम गरम सिप करते हुए पीना है। तो ये हमारा काढ़ा तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जल्दी से लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।